चलिए जानते हैं तुलसी मंजूरी सिरप किन किन स्थितियों में उपयोगी है। तुलसी मंजूरी सिरप का उपयोग निम्नलिखित स्थितियों में किया जाता है। खांसी और सर्दी, जुकाम में, स्मोकर्स की खांसी, धूम्रपान करने वालों की खांसी में बलगम निकालने के लिए एक्सपेक्टोरेंट के रूप में। इसमें शामिल मुख्य आयुर्वेदिक घटक हैं। 1. तुलसी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाती है और खांसी में राहत देती है। 2. वासा वसाका श्वास नलिका को साफ करता है और कफ को बाहर निकालने में सहायक है। 3. यष्टिमधु मुलेठी गले की खराश और सूजन में लाभकारी। 4. पिप्पली पाचन में सहायक और बलगम को कम करती है। 5. तुलसी पत्र संक्रमण से लड़ने की क्षमता रखता है। 6. लवंग लौंग दर्द निवारक और एंटीसेप्टिक गुणों से भरपूर। 7. सूंठ सूखी अदरक बलगम को पतला करके निकालने में सहायक। 8. मारीच काली मिर्च कफ नाशक और रोग प्रतिरोधक शक्ति बढ़ाने वाली। 9. काकमाची सूजन कम करने में सहायक और श्वसन तंत्र को मजबूत करती है। तुलसी मंजूरी सिर्फ एक आयुर्वेदिक औषधि है जो खास तौर पर खांसी, जुकाम, बलगम और स्मोकिंग से उत्पन्न खांसी के लिए उपयोगी है। इसमें मौजूद जड़ी बूटियां गले को आराम देने और श्वसन तंत्र को साफ करने में मदद करती हैं।